तो हमारा टॉपिक नंबर 8 है, जब शुद्ध लंबित धरण पर संवितरित भार धरण की पूर्ण लंबाई पर नहीं है, या व्हेन द यूडियल लोड इज नॉट एक्टिंग ओवर द होल लेंथ ऑफ सिंपली सपोर्टेड बीम। इससे पहले हमने शुद्ध लंबित धरण पर जब पॉइंट लोड लगा होता है उसके लिए एसएफओ बीम डायग्राम बना लिया है, जिसका वीडियो आप ऊपर आई बटन पे पा सकते हैं। और साथ में दूसरा वीडियो हमारा जो था, शुद्ध लंबित धरण पर जब यूडियल फोर्स लगा होता है पूरी धरण की लंबाई पर, उसके लिए भी हमने एसएफओ बीम डायग्राम बना लिया है, जो हमने ऊपर आई बटन पर हम देख सकते हैं। तो अभी हम सीखेंगे जब शुद्ध लंबित धरण पर संवितरित भार धरण की पूर्ण लंबाई पर नहीं लगा होगा, अर्थात किसी एक छोटे से फ्रैक्शन में ही लगा होगा। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले एक क्वेश्चन ले लेते हैं। तो क्वेश्चन किसी भी तरह का हो सकता है, बस ये है कि आपको कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए। कॉन्सेप्ट हमने पहले बता दिए हैं। तो अभी हमने जैसे एक क्वेश्चन ले लिया जिसमें यूडियल है पूरी लंबाई पर नहीं लग के केवल एक छोटे से फ्रैक्शन पर लगा हुआ है, तो ये कहीं पर भी हो सकता है। मेन बात यह है कि आपको कॉन्सेप्ट समझना है, तो कॉन्सेप्ट जो है वो समझा दिए हैं। अगर ये नहीं आया तो आप दोबारा वीडियोज़ को देखिए, पुरानी वीडियोज़ को देखिए, आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। तो फिलहाल अभी इस क्वेश्चन को पकड़ लेते हैं हम लोग, ताकि इसको समझ सके। तो यहाँ पर इसकी दूरी है 2 मीटर, यूडियल लगा हुआ 3 मीटर में, और ये वाली लंबाई है 1 मीटर। ये सपोर्ट है यहाँ पर, तो यहाँ पर रिएक्शन पैदा होगी आर है और आर भी। ठीक है, यूडियल दिया हुआ हमें, यूडियल की जो वैल्यू है यहाँ पर 10 किलो न्यूटन मीटर। तो सबसे पहले हमें आर और आर बी की वैल्यू निकालनी है। तो प्रतिक्रिया बल निकालते हैं। तो टेक ओवर प्रतिक्रिया बल निकालने के लिए माना कि हमारी जो ये धरण है अभी साम्यावस्था की स्थिति में, तो साम्यावस्था की स्थिति में सिग्मा एफ इक्वल टू 0, अर्थात बलों का संतुलन, यानी कि इस धरण पर लगने वाले तमाम जितने भी बल हैं उनका योग शून्य होगा। दूसरा हमारा केस होता है सिग्मा एम इक्वल टू 0, यानी जितने भी बल लग रहे हैं उनका किसी निश्चित बिंदु के परितो आघूर्ण जो होगा उन सबका बीजगणितीय योग शून्य होगा। तो ये आघूर्ण का संतुलन का नियम है। तो इन दो केसेस का उपयोग करके हम प्रतिक्रिया बल निकालेंगे टेक पे। उससे पहले हम फ्री बॉडी डायग्राम बना लेते हैं। तो ये हो गया आर है, ये आर, यहाँ कोई पॉइंट लोड नहीं है, यहाँ पर ये हमारा यूडियल लगा हुआ है 3 मीटर में, 10 किलो न्यूटन मीटर। तो ये है। तो करते हैं स्टेप नंबर 1, बलों का संतुलन। सिग्मा एफ इक्वल टू 0। तो यहाँ पर हमारा यूडियल लगा हुआ है। तो सबसे पहली बात, ऊपर की ओर लगने वाले फोर्सेस को हम पॉजिटिव ले रहे हैं, नीचे को लगने वाले फोर्सेस को हम निगेटिव ले रहे हैं। तो एक तरफ से देखना स्टार्ट करते हैं। तो आर है, तो इस आर है, उसके बाद यहाँ पर यूडियल है। तो यूडियल यहाँ पर हमारा कितनी लंबाई पर लगा हुआ है? केवल 3 मीटर पर, ना कि टोटल पर लगा। कितने पर लगा? केवल 3 पर। तो यूडियल का कुल लोड हो जाएगा हमारा, तो नीचे की तरफ लग रहा है तो माइनस, यूडियल नीचे की तरफ लग रहा है ना, तो माइनस 3 गुणा 10। यूडियल की वैल्यू है 10 और टोटल लंबाई 3। उसके बाद अगला फोर्स है प्लस आर बी इक्वल टू 0। तो यहाँ पर आर है प्लस आर बी इक्वल टू 30 किलो न्यूटन। तो इक्वेशन नंबर 1। इसके बाद आर ए और आर बी दोनों अननोन है। तो यहाँ पर हम किसी एक ए या बी किसी के भी बड़े तो आघूर्ण निकालेंगे, जिससे हमारा दो अननोन में से कोई एक हमारा 0 हो जाएगा। तो यहाँ पर सिग्मा एम इक्वल टू 0, यानी आघूर्णों का संतुलन। तो यहाँ पर हम एंटी क्लॉकवाइज आघूर्णों को पॉजिटिव लेते हैं और क्लॉकवाइज आघूर्णों को नेगेटिव लेते हैं। तो हम ले रहे हैं बिंदु ए पर आघूर्ण, तो सिग्मा एम एट ए पर आघूर्ण ले रहा है। तो यहाँ आर बी से स्टार्ट करते हैं, आर बी इसको घुमाएगा, तो आर बी हमारा इसको घुमाएगा एंटी क्लॉकवाइज। तो प्लस आर बी इंटू टोटल लंबाई कितनी है? ये 1 है, ये 2 मीटर, ये 3 मीटर, 3 2 5 और एक 6 इंटू 6। उसके बाद हमारा यूडियल है। तो यूडियल हमारा एक्ट करता है, जैसे हमने टोटल लोड यूडियल है कितना है यहाँ पर? 3 गुणा 10, 30 है। और हमने पहले पढ़ा हुआ है जो हमारा यूडियल होता है हम उसको क्या मानते हैं? बीचों बीच पे एक्ट करता है किसके? पॉइंट लोड, सॉरी यूडियल के, यहाँ पर यूडियल है। तो ये हमारा 3 था, तो इसका बीचों बीच, यानी कि ये होगा 3/2, और ये 3/2, इसके बीचों बीच में लगेगा टोटल कितना? 10 गुणा 3 किलो न्यूटन। यूडियल हो गया। तो यहाँ पर ये नीचे की ओर लग रहा है, तो यानी क्लॉकवाइज लग रहा है, सॉरी। तो हमारा यूडियल क्लॉकवाइज घुमाएगा, तो माइनस टोटल लोड 10 गुणा 3, और डिस्टेंस कितनी होगी टोटल? ये हमारा 2 है, ये 3/2 है, तो यानी कि कोष्टक 2 + 3/2। सॉल्व करते हैं इसको। 6 आर बी माइनस 30, 2 दूनी 4, 4 3, 7/2, 15। तो इक्वल टू 0, तो आर बी इक्वल टू 105
105/6, तो आर बी निकला हमारा 17.5 किलोमीटर। ऐसे ही इस आर बी की वैल्यू हम इक्वेशन 1 पर रख देंगे, तो आर ए प्लस आर बी इक्वल टू 30 किलो न्यूटन। तो यहाँ रख देंगे, तो आर ए इक्वल टू हो जाएगा 30 माइनस 17.5 यानी कि 12.5 किलो न्यूटन। तो शेयर फोर्स डायग्राम बनाने के लिए हमें अलग अलग पॉइंट्स पर वैल्यू चाहिए शेयर फोर्स की। तो हम शुरू करते हैं, पहले हमने चित्र बना लिया यहाँ पर, और उसमें हमने जो रिएक्शन फोर्स हमारा निकला था उनकी वैल्यूज़ लिख दी हैं। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम, क्योंकि दाएं तरफ से देखना शुरू कर रहे हैं, तो दाएं तरफ से देखने के लिए हम लेते हैं जो ऊपर की ओर लगने वाले फोर्सेस हैं उनको हम लेते हैं पॉजिटिव, और नीचे की ओर लगने वाले फोर्सेस को लेते हैं नेगेटिव। तो ये साइन कन्वेंशन है जब हम दाएं तरफ से देखते हैं। तो देखते हैं, तो एस एफ बिफोर बी, एस एफ बी से पहले, तो बी से पहले कितने फोर्स है यहाँ पर, कोई नहीं है, तो जीरो। अब ऐसे ही यहाँ अब बी पे देखते हैं, तो बी से बाद में कोई पॉइंट लोड भी नहीं है, सॉरी पॉइंट लोड है मगर कोई यूडीएल नहीं है, तो एस एफ एड वी, तो एड वी पे हमारा है 17.5, और कहाँ की तरफ लग रहा है, ऊपर की तरफ, तो ये हो गया प्लस 17.5 किलो न्यूटन। तो ये हमारा हो गया। इसके बाद क्योंकि हम देखते हैं यहाँ यूडीएल लगा हुआ है पॉइंट डी के बाद, मगर उससे पहले यहाँ कोई और लोड नहीं है, तो एस एफ बिफोर डी यदि बात की जाए तो बिफोर डी हो जाएगा हम लोगों का, क्योंकि हम देखते हैं या आफ्टर भी करते हैं या बिफोर डी करते, बात एक ही है। एस एफ यदि हम बी के बाद भी गए, तो पहले सबसे मेन ये एरो समझने की कोशिश करना है, एरो का मतलब क्या है, क्योंकि हमने जैसे ये बी लिखा हुआ है, ये बी लिखा है, उसके बाद एरो को ऐसे किया है, तो यानी बी इधर को, उसके बाद ऐसे डी लिखा हुआ है, तो डी उससे पहले, डी उससे पहले, तो एरो जो है वो डायरेक्शन को दिखा रहा कहाँ को है। तो इन दोनों की वैल्यू सेम आएगी, तो डी से पहले और बी के बाद हमारा केवल एक ही लोड है जो है 17.5 किलो न्यूटन पॉजिटिव का, ठीक है। अब यहाँ सी और डी के बीच में हमारा यूडीएल है, तो सेम जैसे हमने यूडीएल वाले केस से पहले कर रखा है, हम यहाँ एक सेक्शन मान लेते हैं। तो यहाँ पर हमने सी डी के बीच में एक सेक्शन ले लिया एक्स एक्स, जिसकी डी से दूरी एक्स मीटर है, तो ये हमारा सेक्शन हो गया एक्स एक्स, जिसकी डी से दूरी कितनी है, एक्स हो गई। ये सेक्शन हम इसलिए रहे हैं क्योंकि यूडीएल है, तो यहाँ पर वैल्यू जो ग्राफ होगा हमारा स्ट्रेट, सॉरी एक्स एक्स से पहले नहीं बनेगा इसलिए। तो ये हमारा हो गया, तो ये सी डी के बीच में लिया हो, तो ये सी डी के बीच में ही वैलिड होगा, या उसकी वैल्यू इसी के जो इक्वेशन हमारी निकलेगी एस एफ की, इसी के बीच में वैलिड होगी। तो जो एक्स होगा हमारा कहाँ से कहाँ तक इसकी वैल्यू जा सकती है, क्योंकि हमने डी से लिया है, तो इसकी वैल्यू जाएगी 0 से 3 तक, 0 में ये डी पे आ जाएगा, 3 पे सी पे आ जाएगा। तो अब एस एफ एक्स एक्स निकाल लेते हैं, एस एफ एक्स एक्स, तो एस एफ की इक्वेशन निकाल रहे हैं हम लोग। तो देखते हैं हम दाईं तरफ से, सबसे पहला फोर्स है आर बी यानी 17.5, ऊपर की ओर लग रहा है तो प्लस, उसके बाद हमारा यूडीएल, तो यूडीएल की हमारा जो वैल्यू है वो है 10 किलो न्यूटन प्रति मीटर का। ये लग रहा है हमारे कितने दूरी पर अभी, केवल एक्स पे, क्योंकि एक्स इतना ही देखना है हमें, तो एक्स पर लग रहा है, तो टोटल लोड हो गया 10 इंटू एक्स, और क्योंकि इसकी डायरेक्शन क्या है नीचे की तरफ, तो यह आ जाएगा माइनस का। तो एस एफ की इक्वेशन हमारी, एस एफ एक्स एक्स हमारी इक्वेशन निकल गई है कुछ ये है। तो यहाँ पर इसको चेक करते हैं, यदि हम एक्स की वैल्यू पुट करते हैं 0, तो ये एस एफ निकल जाएगा हम लोगों का डी पे, एस एफ है डी, तो वैल्यू देखते हैं क्या आ रहा है, माइनस 10 इंटू एक्स, तो 17.5 माइनस 10 इंटू 0 इक्वल टू 17.5 किलो न्यूटन। तो एस एफ एल डी हमारा 17.5 किलो न्यूटन आ गया, जो सेम है। ऐसे ही एक्स इक्वल टू पुट करते हैं 3, तो ये एस एफ निकल जाएगा हम लोगों का पॉइंट सी पे, तो 17.5 माइनस 10 इंटू एक्स इक्वल टू 17.5 माइनस 10 इंटू 3 इक्वल टू 17.5 माइनस 30, तो ये इक्वल टू आ गया माइनस का 12.5 किलो न्यूटन, ठीक है। तो हमारा एट सी भी निकल गया। एस सी आफ्टर सी गए या बिफोर ए गए, तो ये निकल जाएगा एस एफ आप बिफोर ए या एस एफ आफ्टर सी, तो इन दोनों की वैल्यू सेम आएगी। बिफोर ए का मतलब ए पे जो है उसको नहीं लेना, उससे पहले, तो सेम वही इधर से देखते हैं, तो 17.5 जो आर बी का है प्लस, क्योंकि ऊपर की ओर लग रहा है, उसके बाद ये 3 है, 3 पे लगा हमारा यूडीएल, तो नीचे की ओर लग रहा है माइनस, नीचे को लग रहा है तो माइनस हो गया, तो 10 इंटू 3, उसके अलावा कोई और लोड नहीं है, तो ये हो गया हमारा 17.5 माइनस 30 इक्वल टू माइनस 12.5 किलो न्यूटन। एस एफ आफ्टर सी या एस एफ बिफोर ए, तो ऐसी एस एफ हेड ए निकल जाएगा हम लोगों का, एस एफ हेड ए निकल जाएगा। अब ए पर तक देख लेते हैं, तो सेम वही 17.5 हो गया आर बी का,
प्लस फिर उसका माइनस 3 में जो हमारा यूडियल लगा हुआ है तो 10 × 3। अब क्योंकि ए पे निकालना है तो ए पे जो हमारा दे रखा है यूडियल उसको भी, सॉरी ए पे जो हमारा रिएक्शन है उसको भी जोड़ देते हैं डायरेक्शन के उसके ऊपर की तरफ, तो प्लस 12.5 तो इक्वस टू 17 पॉइंट ये हमारा 5 माइनस 30 प्लस 12.5 तो 30 माइनस 30 इक्वस टू 0 किलोमीटर। तो हमारी वैल्यूज़ निकल चुकी हैं। तो ग्राफ बनाते हैं। तो एस एफ डायग्राम बनाने के लिए हमने वैल्यूज़ को लिख लिया। जो एस एफ बिफोर बी था हमारा, एस एफ बिफोर बी 0, इससे पहले कोई लोड नहीं था तो बिफोर बी हमारा 0 था। एस एफ एट बी हमारा 17.5 किलोमीटर, ये ऊपर की ओर लग रहा था, ऊपर की ओर लगने वाले फोर्स प्लस, नीचे की लगने वाले निगेटिव, तो ये था। ऐसे बिफोर डी जो था सेम 17.5 था, ऐसे एट डी 17.5। उसके बाद यहाँ पर यूडीएल लगा तो यूडीएल में हमारी इक्वेशन निकली थी एस एफ एक्स एक्स इक्वल टू 17.5 माइनस 10x। तो यहाँ पर x की पावर 1 है तो ये लीनियर इक्वेशन थी, ये रेखीय समीकरण। तो इसका मतलब हमारा जो ग्राफ होगा सी और डी के बीच में एक्स पे या तो बढ़ते हुए या तो घटते हुए क्रम में बनेगा। उसके बाद एस एफ एट सी माइनस 12.5 निकला था हमारा किलोमीटर, ऐसे ही एस एफ बिफोर ए माइनस 12.5 और एट ए बाय 0। तो अब यहाँ पर ग्राफ बनाते हैं, उससे पहले पैमाना ले लेते हैं। तो पैमाना ले रखा हमने, तो पैमाना है हमारा यहाँ पर, तो यहाँ पर हमने पैमाना ले रखा है 1 सेंटीमीटर बराबर 1 सेंटीमीटर बराबर 5 किलो न्यूटन। तो इसका मतलब ये 5 किलो न्यूटन को दिखाएगा, ये 10 किलो न्यूटन को दिखाएगा, ये 15 किलो न्यूटन को दिखाएगा और ये 20 किलो न्यूटन को दिखाएगा। सेम ऐसे इसके नीचे को 5, 10, 15 और 20 किलो न्यूटन को दिखाएगा। तो हमारा एस एफ एट बी 17.5 किलोमीटर, तो 17.5 किलोमीटर कहीं यहाँ पर आएगा, बिफोर बी 0, तो यानी कि एट पे था तो एट का मतलब सीधे बी पे, तो ये हमारा एट बी निकल गया 17.5 किलोमीटर। ऐसे ही एस एफ एट डी था, क्योंकि इससे यहाँ कोई और लोड है नहीं सिवाय इसके, तो एट डी भी हमारा 17.5 था, 17.5 है, तो इसका मतलब यही रहेगा। उसके बाद हमारा सी और डी के बीच में इक्वेशन बन रही है जो एस एफ एक्स एक्स को 17.5 माइनस 10x है, तो इसका मतलब यहाँ पर ग्राफ घटते हुए बढ़ते हुए क्रम में बनेगा। तो डी पे निकल गया हमारा ऐसे ही एट सी, तो एट सी हमारा था माइनस 12.5, तो माइनस का 12.5 है तो ये कहीं यहाँ पर आएगा। यदि हम बात कहें कि एस एफ हमारा 0 कब होगा, तो इस इक्वेशन पर हम एस एफ की वैल्यू 0 पुट कर देंगे तो हमारा जो एस एफ जो 0 होगा उस कहाँ पर होगा वो भी निकल जाएगा। तो वैल्यू पुट करके देखते हैं। तो 17.5 माइनस 10x इक्व टू 0, तो 10x इक्व टू 17.5, तो x इक्व टू 1.75। तो x की वैल्यू जब 1.75 होगी तब हमारा निकल जाएगा 1.75 होगी, तब हमारा जो एस एफ होगा उसकी वैल्यू 0 होगी। तो हमने जो x लिया था वो यहाँ बिंदु डी से लिया हुआ था, तो यहाँ से 1.75 मतलब इधर कहीं पर हमारा एस एफ जो होगा 0 होगा, ठीक है, 1.75 पे 1.75, ये 1.5 ये 1.75, इसके बीच में हमारा एस एफ 0 होगा। तो ये तरीका है कब हमारा एस एफ 0 होगा वो निकालने के लिए इक्वेशन पर रखते हैं, ठीक है, क्योंकि ग्राफ का पता हमें तभी लगेगा कि ग्राफ कहाँ को जा रहा है। इसके बाद है बिफोर ए, तो बिफोर ए भी हमारा था माइनस 12.5, तो ये 15 है, तो माइनस 12.5, यानी कि यहाँ पर कोई इक्वेशन भी नहीं बनी थी, तो ये हमारा स्ट्रेट था ये है। ऐसे एस एफ एट ए इक्वल टू 0, तो ये हमारा ये हो गया। तो इसको इन वैल्यू को मिला देते हैं, हमारा एस एफ डायग्राम बन जाता है। तो ये रहा। तो इसका मतलब जो है दूरी हमारी ये हमारी 1.75 है जब हमारा एस एफ 0 हो रहा है, जो हमारा निकला था इस इक्वेशन से। और ये हमारा डायग्राम हो गया एस एफ डायग्राम। अब इसके बाद बनाते हैं बी एम डायग्राम। तो बी एम डायग्राम बनाने के लिए भी हमें वैल्यूज़ चाहिए, तो वैल्यूज़ निकालते हैं। तो बेंडिंग मोमेंट निकालने के लिए सबसे पहले हमने चित्र बना लिया, तो शुरू करते हैं। तो बेंडिंग मोमेंट निकालने के लिए हम पहले जो हमारे रूढ़ी चिन्ह उनको देखते हैं। तो एंटी जब हम देखते हैं दाई तरफ से तो एंटी क्लॉकवाइज को पॉजिटिव लेते हैं और क्लॉकवाइज आघूर्ण को निगेटिव लेते हैं। तो देखते हैं, तो बिफोर बी पर कितना आघूर्ण है, तो बी पर कितना आघूर्ण है,
तो बी पर साफ सी बात है, एक ही लोड है, तो मोमेंट एट बी इक्वल टू क्या हो जाएगा 17.5, या बी एम एट बी का लेते हैं, बी एम एट बी कितना हो जाएगा, बी एम एट बी इक्वल टू 17.5, और दूरी कितनी हो गई इंटू जीरो, क्योंकि बी से इसकी दूरी जीरो है, तो इक्वल टू बी एम एट बी इक्वल टू जीरो। ठीक है, ऐसे ही आगे बढ़ते हैं, और कोई लोड है नहीं है, तो बी एम एट डी, तो निकालते हैं बी एम एट डी, डी पर कितना गुण होगा, तो एक ही लोड है, तो और घुमाएगा एक कहाँ को, एंटी क्लॉकवाइज, कहाँ घुमाएगा एंटी क्लॉकवाइज, तो 17.5 और दूरी कितनी हो गई एक, तो कितना आ गया 17.5 किलो न्यूटन मीटर, बी एम एट डी। अब क्योंकि यहाँ पर इसके बाद यूडीएल आ गया, यूडीएल आ गया, तो हम यहाँ पर एक सेक्शन ले लेंगे सी और डी के बीच में, तो हमने सी और डी के बीच में एक सेक्शन ले लिया जिसकी बिंदु डी से दूरी एक्स है, तो बिंदु डी से दूरी उसके एक्स है, तो यहाँ पर बी एम एट एक्स एक्स निकालेंगे हम लोग, मगर उससे पहले क्योंकि हमने सेक्शन जो लिया है सी डी के बीच में लिया है, तो हमारा जो एक्स होगा वो वैलिड होगा, क्योंकि दूरी हमने डी से ले रखी है, तो ये वैलिड होगा 0 से 3 के बीच में, तो बी एम एट एक्स एक्स निकाल लेते हैं इक्वेशन। तो सबसे पहले हमारा लोड है 17.5, तो ये हमारा घुमा रहा है एंटी क्लॉकवाइज, तो प्लस का 17.5, और दूरी कितनी हो गई, ये दूरी एक्स है, ये एक है, तो यानी कि एक्स प्लस 1 ये डिस्टेंस हो गई टोटल लागू इसका ये हुआ। अब इसके बाद है यूडीएल, तो यूडीएल हमारा लगा हुआ है कितने पे, तो यूडीएल हमारा लगा हुआ है, इसको समझने के लिए हम चित्र को थोड़ा सा अलग बना लेते हैं ताकि चीज़ें समझ में आ जाए। 17.5 किलोमीटर, ये 1 मीटर, ये हमारा एक्स, तो यूडीएल था हमारा टोटल में, यहाँ पर टोटल यूडीएल का टोटल लोड कितना हो गया 10 इंटू एक्स, क्योंकि इतने पे लगा, और ये दूरी कितनी हो गई एक्स बाई 2, या ये भी कर लें एक्स बाई 2, तो ये हो गया। तो ये अब जो यूडीएल है उसका टोटल लोड है 10x, और ये कहाँ को घुमाएगा लोड धरन को, ये घुमाएगा क्लॉकवाइज, तो माइनस 10 इंटू एक्स इंटू डिस्टेंस कितनी हो गई इंटू एक्स बाई 2, तो यहाँ पर बी एम एक्स एक्स हो गया हमारा 17.5 एक्स प्लस 1 माइनस 10 एक्स स्क्वायर बाई 2। अब क्योंकि ये इक्वेशन जो हमारी एक्स और 2 के टर्म में आ गई, तो यानी कि ये परवलय की समीकरण हो गई, इसका मतलब जो हमारा ग्राफ बनेगा परवलयाकार बनेगा। अब x इक्वस टू यदि हम पुट करते हैं 0, तो हमारा बी एम कहाँ पर निकल जाएगा, बी एम एट डी निकल जाएगा, तो वैल्यू पुट करते हैं, तो यहाँ पर 17.5 एक्स प्लस 1 माइनस 10 एक्स स्क्वायर बाई 2 में, तो 17.5 आ जाएगा, एक्स की वैल्यू 0 होगा तो 0, तो ये किलो न्यूटन मीटर, तो बी एम एट डी निकल गया हमारा 17.5 किलो न्यूटन मीटर। ऐसे ही एक्स इक्वल टू हम यदि 3 पुट करते हैं तो बी एम निकल जाएगा हमारा पॉइंट सी पे, तो 17.5 एक्स प्लस 1 माइनस 10 एक्स स्क्वायर बाई 2, तो इक्वल टू 17.5 माइनस 10 3 का स्क्वायर बट्टा 2, सॉल्व करते हैं 17.5 4 माइनस 10 इंटू 9/2, तो यहाँ पर बी एम एट सी निकल गया हमारा 17 माइनस 45 इक्वल्स टू 25 किलोमीटर मीटर। ऐसे ही अब निकालते हैं बी एम एट ए, तो बी एम एट ए के लिए हमें चाहिए होगा, देखते हैं चित्र में, तो सबसे पहले लोड हमारा यहाँ पर, ये लोड है हमारा यहाँ पर 17.5 का, तो 17.5 हमारा घुमाएगा इसको एंटी क्लॉकवाइज, टोटल डिस्टेंस कितनी हो गई 2 और 3 5 और एक 6 इंटू 6। इसके बाद हमारा यूडीएल टोटल, तो टोटल यूडीएल का मान कितना होगा 10 गुणा 3 30, ये कहाँ घुमाएगा क्लॉकवाइज, तो ये क्लॉकवाइज घुमाएगा, तो माइनस 30 ये टोटल लोड हो गया इंटू डिस्टेंस कितनी होगी, क्योंकि हम इसको बीच बीच में आता है तो 3 का आधा हो गया और ये 2 हो गया, तो यानी कि 2 + 3/2, ठीक है। उसके अलावा कोई और लोड है कोई नहीं है, तो इसको सॉल्व कर लेंगे, तो सॉल्व करके आ जाएगा 0, तो यहाँ पर हमारी बी एम की वैल्यू निकल गई सारे पॉइंट्स पे, तो अब इसका बनाता है ग्राफ। तो बी एम डायग्राम बनाने के लिए हमने पहले बी एम की हर पॉइंट पर वैल्यूज़ नोट कर ली हैं, तो बी एम एट बी हमारा 0 है, बी एम एट डी हमारा 17.5 है, बी एम एट सी है 25 किलोमीटर मीटर, और बी एम एट ए है 0 किलोमीटर, और सी और डी के बीच हमारी जो इक्वेशन निकली थी वो निकली थी 17.5 इंटू एक्स प्लस 1 माइनस 10 एक्स स्क्वायर बाई 2, जो एक परवलय की समीकरण है, तो यानी कि सी और डी के बीच में हमारा जो ग्राफ बनेगा परवलयाकार बनेगा। तो अब इसको ड्रॉ करते हैं, मगर उससे पहले हमें पैमाना मानना पड़ेगा, तो यहाँ पर पैमाना मानते हैं 1 सेंटीमीटर बराबर 5 किलो न्यूटन मीटर, तो ये पैमाना माना हुआ हमने, तो क्योंकि पैमाना हमारा था 1 सेंटीमीटर बराबर 5 किलो न्यूटन मीटर, तो हमने यहाँ ड्रॉ कर दिया 5 न्यूटन 10 किलोमीटर 15 20 25 30 और 35 किलोमीटर। अब पॉइंट्स को डिनोट करते हैं, तो हमारा ये लाइन हो गई ए बी की, तो बी एम एट बी था हमारा 0, बी एम एट बी हमारा 0 था, बी एम एट डी था हमारा
17.5, तो 15 ये रहा, 17.5 यहाँ होगा। ऐसे बी एम एट सी था 25, तो बी एम एट सी हमारा था 25 किलोमीटर मीटर। ऐसे बी एम एट है 0, मगर क्योंकि जो हमारी इक्वेशन थी बी एम एक्स एक्स, तो ये निकली थी हमारी 17.5 एक्स प्लस 1 माइनस 10x²/2, क्योंकि हमने देखा था कि जो हमारा एस एफ था वो चेंज कर रहा था अपनी वैल्यूज़ को जब 1.75 की दूरी थी डी से। तो हम यहाँ अपने उस इक्वेशन में बी एम एक्स एक्स की जो वैल्यू है एक्स इक्वल टू 1.75 करके निकालते हैं, ताकि हमें एक बीच में ही पता लग जाए वैल्यू का। तो इक्वेशन आप पुट करते हैं जब 1.75 एक्स की वैल्यू रखी जाएगी, तो आ जाएगा 17.5 1.75 प्लस 1 माइनस 10 इंटू 1.75 का होल स्क्वायर बाई 2, तो इक्वस टू, तो यहाँ पर हमने x की वैल्यू रख दी है 1.75, क्योंकि हमारा एस एफ जो था 1.75 पे, यानी डी से 1.75 पे 0 था। ठीक है, तो इसकी वैल्यू रख के हमारा यहाँ आ रहा है 32.815, तो इसका मतलब 32.815 हमारा कुछ यहाँ पर आएगा। तो बिंदु हमारा 1.75 वाला यहाँ पर यहाँ। तो अब हम ग्राफ को खींच लेते हैं, क्योंकि इसके बीच में हमारी कोई इक्वेशन नहीं थी, तो ये हमारा स्टेट रहेगा बी से डी में और ए से सी में। और वहीं साथ ही क्योंकि सी और डी के बीच में हमारी जो इक्वेशन थी बी एम की, वो थी एक्स की पावर 2 की टर्म में, यानी परवलय की इक्वेशन थी। तो यहाँ हमारा जो बनेगा ग्राफ वो परवलयाकार बनेगा। तो ये रहा हमारा बी एम डायग्राम। तो इनके वैल्यूज़ लिख देते हैं यहाँ पर। और बी एम एट डी था हमारा 17.5 किलो न्यूटन मीटर। तो ये हमारा रहा बी एम डायग्राम जब सिंपली सपोर्टेड बीम पर यूडीएल किसी एक लंबाई पर लगे रहता है। तो प्रैक्टिस करिए इसकी, बहुत इजी है, प्रैक्टिस करिए, समझ के करिए, आ जाएगा। धन्यवाद।